So guys, next topic is valve timing diagram. Valve timing diagram is a thing which should be done in laboratory class also. But in this situation, I can't help it. So we should know what is valve timing diagram and why we do it, because that kind of question comes for theory exam also. So valve means, step by step I am going to clarify. Listen my words carefully, so when you have anything to note it down, then pause it and note the thing in your copy. First, valve. Valve means what? Valve means a kind of door or window by which something can come in and something can go out. So why this valve is using here? Because for a cylinder, there must be some opening or door by which, in case of petrol engine, air and fuel mixture will come in, and in case of diesel engine, only air will come in. So if you have to enter something in the cylinder, so there must be some door. That door is known as valve. Okay, so now it is clear to for us that what is valve. Valve means door for anything come in or go out of the cylinder. Okay, so for any kind of IC engine, there must be at least two valves. One is inlet and one is exhaust. So for inlet valve, for petrol engine, what will come in? That air fuel mixture. And for diesel engine, what will come in? Only the air will come in. Okay, now we are going to find out that at which timing that inlet and exhaust, both the valves, is going to open or going to close with respect to crankshaft revolution. Crankshaft means what? Crankshaft means the output shaft where the power is coming from the piston. I have shown you from the first video, if you watch it or if you see those videos, YouTube videos, whatever I sent you, that point of time you can see what is crankshaft. That means inside the cylinder, when the power is generated during combustion, so first the power will be coming to the piston, the thrust, then the piston to connecting rod, then the connecting rod to crankshaft. So crankshaft will be the power shaft from where the power will be going to the output end. Okay. So I have written over here that plotting of angle values. Plotting of angle values means we are going to find those opening and closing of inlet and exhaust valve in terms of angles. Suppose 10 degree, 20 degree, 30 degree like angles, because we are finding all these things with respect to crankshaft revolution. So if it is with respect to a revolution, revolution always will be measured in terms of angle, 360 degree, 1 revolution, 720 degree, 2 revolution, like this. So in terms of a revolution, when you are finding the opening and closing for inlet and exhaust valve, so they also should be noted with some angle values. That's why I have written over there that plotting of angle values of inlet and exhaust valves with respect to crankshaft revolution. The angle values for inlet and exhaust valve opening and closing, that should be over here. Opening and closing with respect to crankshaft revolution. That is the objective of valve timing diagram. Because we can say theoretically ke suction stroke shuru jab hoga, that means the piston when at TDC, that point of time inlet valve kholna chalu hona chahiye. Or suction stroke jab khatam ho raha hai, that means when the piston at BDC, then inlet valve band hona chahiye. Theoretically yehi hona chahiye. Or exhaust valve bhi, jab exhaust stroke shuru ho raha hai, tab ye kholna chahiye. Or exhaust stroke jab khatam ho raha hai, matlab piston jab TDC pe hai, tab ye exhaust valve band hona chahiye. Lekin ye theoretically possible hai, but actually ye hota nahi hai. क्योंकि वाल्व का ओपनिंग और क्लोजिंग ग्रेजुअली होता है. ये धीरे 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 खुलता है और धीरे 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 बंद होता है. ग्रेजुअल ओपनिंग और ग्रेजुअल क्लोजिंग होने के कारण से अगर तुम्हें इनलेट वाल्व सक्शन स्ट्रोक शुरू होने के टाइम वाइड ओपन चाहिए, तो इनलेट वाल्व थोड़ा पहले से खोलना चालू करना चाहिए. और सिमिलरली
जब एग्जॉस्ट वाल्व की बात आता है, व्हेन यू आर ट्राइंग और व्हेन यू आर जब तुम चाह रहे हो कि तुम्हारा एग्जॉस्ट वाल्व एग्जॉस्ट स्ट्रोक शुरू होने से पहले थोड़ा खुला होना चाहिए, सो यू हैव टू ओपन और यू हैव टू स्टार्ट द ओपनिंग ऑफ द एग्जॉस्ट वाल्व सम पॉइंट्स बिफोर फ्रॉम द स्टार्टिंग ऑफ एग्जॉस्ट स्ट्रोक. सो दैट वे अगर थोड़ा पहले से खोलना चालू करोगे और अगर थोड़ा बाद में जाके बंद करोगे तो इनलेट के लिए और एग्जॉस्ट के लिए ज्यादा टाइम मिलेगा. सो दैट्स व्हाई वी हैव टू फाइंड दैट एट व्हिच पॉइंट ऑफ टाइम ऑफ विद रेस्पेक्ट टू क्रैंकशाफ्ट रिवॉल्यूशन बोथ ऑफ दिस इनलेट एंड एग्जॉस्ट वाल्व इज गोइंग टू ओपन और गोइंग टू क्लोज ऑल्सो. सो इफ वी ट्राई टू प्लॉट इट लाइक विद द हेल्प ऑफ अ सर्कल, सपोज दिस इज द रोटेशन ऑफ क्रैंकशाफ्ट रिवॉल्यूशन, दिस सर्कल इज द रिप्रेजेंटेशन of revolution of crankshaft. Suppose it is a representation of revolution of crankshaft. मैंने दो एक्सिस भी ड्रॉ कर लिया ऐसे, थोड़ा टेढ़ा मेरा हो रहा है, सो चेक इट लाइक इट्स अ कंप्लीट सर्किल एंड दिस इज द एक्सिस. सो एट दिस टॉप पोजिशन आई कैन प्लॉट पॉइंट इट लाइक TDC and at the bottom point I can show it like BDC, that means top dead center and bottom dead center. So when just try to think that particular cylinder ke andar jo operation hota tha wo maine bola tha je suction stroke ke time piston is start to moving from TDC to BDC. सो जब पिस्टन एक लीनियर मोशन लेगा, सपोज यहाँ पे मैं अगर ड्रॉ करूं एक सिलेंडर के अंदर एक पिस्टन, यहाँ पे इनलेट वाल्व है, यहाँ पे एग्जॉस्ट वाल्व है और ये तुम्हारा पिस्टन ले लो, ये पिस्टन तुम्हारा टीडीसी पे है अभी और मान लो ये तुम्हारा बीडीसी पॉइंट है. सो सपोज द पिस्टन इज स्टार्ट टू मूव फ्रॉम टीडीसी टू बीडीसी, ये यहाँ पे आना चाहिए. तो जब आना चालू कर रहा है तब ये सक्शन स्ट्रोक हो रहा है, तब ये मैंने बोला था कि पिस्टन के साथ ही एक लिंक लगा होगा जिसके लिंक के साथ वो तुम्हारा क्रैंकशाफ्ट जुड़ा हुआ है, ये तुम्हारा क्रैंकशाफ्ट है. तो जब ये पिस्टन टीडीसी से बीडीसी मूव करेगा तो ये क्रैंकशाफ्ट घूमेगा ड्यू टू दिस लिंकिंग अरेंजमेंट. तो कितना डिग्री घूमेगा, 180 डिग्री घूमेगा. तो एक स्ट्रोक ऑफ द पिस्टन, दैट मीन्स वन फुल स्ट्रोक ऑफ द पिस्टन फ्रॉम टीडीसी टू बीडीसी मेक्स द क्रैंकशाफ्ट टू रोटेट बाई 180 डिग्री. रिपीटिंग माई वर्ड्स, वन फुल स्ट्रोक ऑफ द पिस्टन फ्रॉम टीडीसी टू बीडीसी इट फोर्स द क्रैंकशाफ्ट टू रोटेट अबाउट 0 to 180 डिग्री, इजंट इट? सो दैट्स व्हाई इफ दिस पॉइंट आई नोट इट लाइक 0 degree, सो 0 degree से लेकर ये तुम्हारा 180 डिग्री हुआ. तो 0 degree से 180 डिग्री ये रोटेशन हुआ क्रैंकशाफ्ट का हाफ रिवोल्यूशन. एंड इस हाफ रिवोल्यूशन के अंदर ये मैंने जो एरो दिया, ये कौन सा स्ट्रोक एग्जीक्यूट हो रहा है? एक्चुअली सक्शन स्ट्रोक एग्जीक्यूट हो रहा है, क्योंकि हाफ रिवोल्यूशन ऑफ द क्रैंकशाफ्ट डिटरमाइंस वन कंप्लीट स्ट्रोक. एंड इफ यू आर कंसिडरिंग 0 to 180 देन ऑब्वियसली इट विल बी सक्शन स्ट्रोक. गॉट इट? नाउ फ्रॉम द नेक्स्ट स्ट्रोक द पिस्टन इज मूविंग, सपोज फ्रॉम नेक्स्ट स्ट्रोक में पिस्टन इज रेस्टिंग एट द बीडीसी पोजिशन, सपोज इट इज योर पिस्टन, it is at BDC position. Now it is going to move to this TDC position. इस तरह भी जाएगा. तो इस पोजिशन पे BDC से अगर TDC जा रहा है तब ये लिंकिंग अरेंजमेंट के कारण से ये जो इसके साथ जो लिंक अरेंजमेंट करके जो क्रैंकशाफ्ट जुड़ा हुआ है तो वो पहले तो हाफ रिवोल्यूशन घूम चुका है. तो नेक्स्ट जब नीचे से ऊपर जाएगा तो ये नेक्स्ट रिवोल्यूशन कंप्लीट करेगा, नेक्स्ट हाफ रिवोल्यूशन. Piston, when it is moving from BDC to TDC, that means the piston is being compressed something. So that point of time, the crankshaft revolution will be next half revolution. So that's why from 180 to 360, if I note it like 360 also, 0 bhi likha, isko abhi 360 dikha raha hun, kyunki ek hi to circle wo complete kar raha hai. So 180 se lekar 360 jab complete karega ye, तब ये कौन सा स्ट्रोक कंप्लीट करेगा? कंप्रेशन. तो देखो मैंने यहां से यहां पे सक्शन दिखाए, जब ये क्रैंकशाफ्ट का रिवोल्यूशन हो रहा था 0 to 180, फिर 180 से 360 कंप्लीट हुआ, सब स्ट्रोक हुआ कंप्रेशन, फिर
इसके बाद क्या आएगा, फिर से यही प्रोसेस कंटिन्यू करेगा, मतलब पिस्टन फिर टीडीसी से बीडीसी मूव करेगा, तो वो फर्स्ट हाफ, देन सेकेंड हाफ, फिर थर्ड हाफ रिवोल्यूशन, हाफ रिवोल्यूशन कंप्लीट करेगा। तो मैंने यहां पे दिखाया वो दिखाया मैंने एक्सपांशन। एक्सपांशन में देखो फिर से 360 से शुरू करके नेक्स्ट हाफ रिवोल्यूशन मैंने दिखाया यहाँ पे वो 540 डिग्री। तो यही पॉइंट एक बार 180 हो रहा है, एक बार 540 हो रहा है, यही पॉइंट एक बार जीरो हो रहा है, एक बार 360 हो रहा है। तो नेक्स्ट हाफ रिवोल्यूशन कंप्लीट हुआ, कौन सा स्ट्रोक कंप्लीट हुआ, एक्सपांशन। फिर लास्ट वन इट विल बी रेप्लिका ऑफ दिस वन, सो बीडीसी जो टीडीसी मूव करेगा उस टाइम कौन सा स्ट्रोक कंप्लीट करेगा, एग्जॉस्ट। ऐसे मैंने चारों के चारों जो स्ट्रोक है, चारों के चारों जो प्रोसेस है, कैंगल कौन सा होगा 720, ये एक सर्किल के ऊपर दिखाया मैंने, दैट सर्किल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द रिवोल्यूशन ऑफ द क्रैंकशाफ्ट। सो आई कैन सी दैट टू एरोज मींस टू रिवोल्यूशन, सो टू कंप्लीट रिवोल्यूशन ऑफ द क्रैंकशाफ्ट इज एक्चुअली कंप्लीटिंग फोर स्ट्रोक। सो एक्चुअली दैट इज अ रिप्रेजेंटेशन ऑफ फोर स्ट्रोक वाल्व टाइम इन डायग्राम। आई डिडंट प्लॉट एनी वाल्व पोजिशन ओवर देयर, आई विल प्लॉट वाल्व टाइम इन डायग्राम, बट दिस इज थियोरिटिकल नॉट द एक्चुअल वन। आई विल शो फोर स्ट्रोक वाल्व टाइम इन डायग्राम थियोरिटिकल। सपोज इफ आई कंसिडर इट फॉर एसआई इंजिन, सो हाउ इट लुक्स, सीआई के डायग्राम भी देख लेना किताब में, करीब करीब एक जैसे ही रहेगा। डिफरेंस इतना रहेगा कि पेट्रोल में हम लोग स्पार्क दिखा सकते हैं और डीजल इंजन के डायग्राम में देखना इंजेक्शन दिखाएगा, फ्यूल इंजेक्शन, और कुछ इतना डिफरेंस नहीं है। अभी देखो ये चारों के चारों प्रोसेस मैंने ये क्रैंकशाफ्ट के दो रिवोल्यूशन के ऊपर दिखा दिए हैं। अभी थियोरिटिकली जो बोल रहे थे कि सक्शन स्ट्रोक जब शुरू हो रहा है, जब पिस्टन टीडीसी पे है उसी टाइम सक्शन भी शुरू होना चाहिए, और ये अगर तुम्हारा इनलेट वाल्व है तो ये इनलेट वाल्व भी ओपनिंग चालू होना चाहिए, ठीक है ना। तो थियोरिटिकली ये मान रहा हूं मैं, तो सक्शन स्ट्रोक शुरू हो रहा है जब पिस्टन मेरा टीडीसी पे है और बीडीसी की तरफ मूव कर रहा है। तो क्रैंकशाफ्ट का ये जो हाफ रिवोल्यूशन फर्स्ट मैंने दिखाया ये सक्शन है, तो उस टाइम थियोरिटिकली जीरो डिग्री जब था, पिस्टन जब टीडीसी पे है, वही पोजिशन से इनलेट वाल्व खोलना चालू करना चाहिए था। मतलब ये जो पोजीशन मैंने दिखाया जीरो डिग्री, यहाँ पे इनलेट वाल्व IVO इनलेट वाल्व ओपनिंग चालू होना चाहिए था, ठीक है। और इनलेट वाल्व बंद कब होना चाहिए था, जब सक्शन स्ट्रोक कंप्लीट हुआ, मतलब 180 डिग्री रिवोल्यूशन हो गया, यहाँ पे तुम्हारा इनलेट वाल्व क्लोज होना चाहिए था, ये ओपनिंग चालू होना चाहिए था, ये इनलेट वाल्व क्लोज होना चाहिए था थियोरिटिकली। और एग्जॉस्ट वाल्व का ओपनिंग कहां पे होना चाहिए था, एग्जॉस्ट स्ट्रोक शुरू हो रहा है जब पिस्टन बीडीसी पे है, मतलब यहां पे है, यहां पे जब है तब तुम्हारा एग्जॉस्ट वाल्व ओपनिंग चालू होना चाहिए था। कौन सा स्ट्रोक में होगा, एग्जॉस्ट स्ट्रोक में। ये सक्शन में इनलेट वाल्व का खोलना और बंद होना हो गया, फिर एक्सपांड कंप्रेशन होगा, कंप्रेशन में क्या होना चाहिए, दोनों ही वाल्व पूरी तरह से बंद होना चाहिए, नहीं तो कंप्रेशन होगा कैसे। फिर आता है एक्सपांशन स्ट्रोक, जहां पे भी दोनों ही वाल्व बंद होना चाहिए, तो माइंड इट ओनली इनलेट वाल्व इज गोइंग टू ओपन इन द सक्शन स्ट्रोक, रेस्ट ऑफ द टू स्ट्रोक दैट मीन्स द एक्सपांशन एंड द कंप्रेशन देयर विल बी बोथ द वाल्व विल बी रिमेन कंप्लीटली क्लोज्ड, देन कमिंग द एग्जॉस्ट स्ट्रोक दैट पॉइंट ऑफ टाइम द एग्जॉस्ट वाल्व स्टार्ट्स टू ओपन। एग्जॉस्ट वाल्व जब पिस्टन बीडीसी पे है तब खोलना चालू होना चाहिए, और जब पिस्टन टीडीसी पे गया मतलब एग्जॉस्ट स्ट्रोक खत्म हुआ तब एग्जॉस्ट वाल्व क्लोज होना चाहिए, ईवीसी आईवीओ इनलेट वाल्व ओपन, आईवीसी इनलेट वाल्व क्लोज्ड, ईवीओ एग्जॉस्ट वाल्व ओपनिंग, ईवीसी एग्जॉस्ट वाल्व क्लोज्ड। बट ये जो मैंने टीडीसी पे और बीडीसी पे दोनों वाल्व करके दिखा दिया, इसीलिए मैंने बोल रहा हूँ ये थियोरिटिकल है, ये एक्चुअली ऐसा होता नहीं है, क्योंकि वाल्व का ओपनिंग और क्लोजिंग ग्रेजुअली धीरे धीरे होता है, फटाक से ओपन फटाक से क्लोज होता तो ये कर सकते थे हम लोग, ये ओपनिंग क्लोजिंग ग्रेजुअली होता है, इसीलिए इसका जो डायग्राम एक्चुअल डायग्राम होगा वो ऐसे होगा नहीं। एक्चुअल डायग्राम कैसा होगा वो मैं यहाँ पे दिखा देता हूं, मैंने फिर से यहाँ पे दो एक्सिस ड्रॉ कर लिया और फिर से एक सेम काइंड ऑफ क्रैंकशाफ्ट रिवोल्यूशन यहाँ पे दिखाया, वो एंगल मैंने यहाँ पे भी दिखा रहा हूं मैं, जीरो फिर 180 फिर यही मेरा 360 फिर ये मेरा 540
और यही मेरा 720। तो ऐसे ये जो पॉइंट है मेरा ये टीडीसी है, ये जो पॉइंट मेरा है ये बीडीसी है, ये हर एक वैल्यू डिग्रीज में है। हाँ माइंड इट। सो अभी मैंने इसी स्ट्रोक के बारे में प्रोसेस के अंदर मैंने दिखाया था चारों स्ट्रोक, फिर से शुरू कर रहा हूँ सक्शन। सक्शन कब हो रहा है? व्हेन द पिस्टन इज मूविंग फ्रॉम 0 डिग्री टू 180 डिग्री। सो थियोरिटिकली तो यहाँ पे वाल्व खोलना चाहिए था इनलेट वाल्व, बट प्रैक्टिकली इससे थोड़ा पहले यहाँ पे कहीं पे ये जो मैंने पॉइंट दिखाया ये पॉइंट सम डिग्रीज बिफोर, आई एम टेकिंग सपोज फॉर एन एग्जाम्पल इट इज 7 डिग्रीज बिफोर, आई एम शोइंग इट लाइक 7 डिग्री, इट मे वेरी डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ इंजन। 7 डिग्री बिफोर, बिफोर ऑफ व्हाट? बिफोर ऑफ टीडीसी। टीडीसी से 7 डिग्री पहले ये जो पॉइंट मैंने दिखाया दैट इज इनलेट वाल्व स्टार्ट्स ओपनिंग, इनलेट वाल्व स्टार्ट्स ओपनिंग IVSO, ठीक है। क्यों किया ये पहले? क्योंकि ये यहां से खोलना चालू करेगा तो सक्शन स्ट्रोक जब हो रहा है तब ये इनलेट वाल्व वाइड ओपन मिलेगा तो ज्यादा इनटेक कर सकते हैं हम लोग, इसलिए थोड़ा पहले से ये खोलना चालू किया है। ज्यादा इनटेक करेंगे तो ज्यादा पावर बनेगा, यही ऑब्जेक्टिव है। तो सम डिग्रीज बिफोर, 7 डिग्री आई एम टेकिंग एज एन एग्जाम्पल, इट मे बी 5 डिग्री, इट मे बी 10 डिग्री। सो यहां से इनलेट वाल्व स्टार्ट किया खोलना, फिर ये कुछ डिग्रीज बाद टीडीसी के कुछ डिग्रीज बाद सपोज मैंने लिया यहां पे आके ये इनलेट वाल्व पूरी तरह से खुला मिलेगा, इनलेट वाल्व फुल्ली ओपेंड, IVFO, इनलेट वाल्व फुल्ली ओपेंड। तो ये जो डिग्रीज है ये भी टीडीसी के मतलब टीडीसी के रेस्पेक्ट में सपोज ले लो ये 70 डिग्री है मान लो एग्जाम्पल, तो मैंने हम बोलेंगे कि टीडीसी से 70 डिग्री आफ्टर टीडीसी द इनलेट वाल्व विल बी फुल्ली ओपन, मतलब जितना खोलना चाहिए था ये पूरा खोल गया। ये अगर मैं यहां से खोलना चालू करता तो ये और 7 डिग्री बाद फुल्ली ओपन मिलता, तो इसीलिए ये पहले से खोलना अकलमंदी हुआ। तो ये मैंने मेरा इनलेट वाल्व फुल्ली ओपन, फिर सक्शन स्ट्रोक तो चल रहा है, यहां पे जाके कहीं पे मिलेगा इनलेट वाल्व, मैंने मान लिया यहां पे जाके मिला ये बीडीसी से सपोज ले लो 30 डिग्री बिफोर, तो ये जो पॉइंट मिला ये मिला इनलेट वाल्व स्टार्ट क्लोजिंग, शॉर्ट फॉर्म में IVSC। तो मैंने थियोरिटिकली बोला था यहां से ही बंद होना जरूरी है यहां पे, लेकिन हम लोग थोड़ा यहां पे बंद करना है तो थोड़ा पहले से बंद करना चालू करना पड़ेगा क्योंकि ग्रेजुअल ओपनिंग और ग्रेजुअल क्लोजिंग होता है। तो ये मेरा मिला इनलेट वाल्व स्टार्ट क्लोजिंग, मतलब बंद होना चालू हुआ, पूरा बंद होते होते ये जो बीडीसी हम लोग दिखा रहे थे बंद होगा, लेकिन यहाँ पे बंद नहीं होगा, कुछ देर बाद जाके बंद होगा। तो मैंने माना कि ये जो एंगल्स है ये मान लो 10 डिग्रीज है, तो ये बीडीसी से 10 डिग्री बाद जाके मिला इनलेट वाल्व फुल्ली क्लोज्ड, दैट इज IVFC। सो ऐसे जो मैंने बोल रहा था कि थोड़ी देर पहले खोलना चालू करेगा थोड़ी देर बाद जाके बंद होगा, यही मैंने दिखाया है, बीडीसी से कुछ देर बाद जाके बंद हुआ और टीडीसी से कुछ देर पहले ये खोलना चालू किया था, इसीलिए कुछ देर पहले खोलेगा कुछ देर बाद बंद होगा, यही इज द थंब लाइन और की लाइन। तो ये जो चार पॉइंट मैंने दिखाया ये जो वैल्यूज दिखे है ये बेसिकली आर्बिट्री एग्जाम्पल वैल्यूज है, दैट वैल्यू कैन चेंज डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ इंजन बट द प्रोसेस विल बी रिमेन सेम। सिमिलरली इफ वी प्लॉट दोज वैल्यूज फॉर द एग्जॉस्ट वाल्व तो क्या करेंगे, एग्जॉस्ट वाल्व मैंने बोला था कि एग्जॉस्ट स्ट्रोक सक्शन हो गया, फिर यहाँ पे कंप्रेशन होगा नेक्स्ट हाफ रिवोल्यूशन में, यहाँ पे पूरा के पूरा वाल्व बंद रहेगा, फिर एक्सपांशन जो हो रहा है एक्सपांशन में भी कोई वाल्व खुला नहीं रहेगा, लेकिन एक्सपांशन स्ट्रोक तो यहाँ पे मैंने सक्शन हुआ, यहाँ पे मैंने कंप्रेशन, फिर यही स्ट्रोक है एक्सपांशन। तो एक्सपांशन स्ट्रोक खत्म होने से कुछ देर पहले से, क्योंकि एक्सपांशन स्ट्रोक शेष होने के बाद यही स्ट्रोक होगा एग्जॉस्ट स्ट्रोक में तुम्हारा एग्जॉस्ट वाल्व खुला रहना चाहिए, तो एग्जॉस्ट वाल्व इसीलिए एग्जॉस्ट स्ट्रोक शुरू होने से कुछ देर पहले खोलना चालू कर देगा, मतलब एक्सपांशन स्ट्रोक खत्म होने से कुछ ही देर पहले एग्जॉस्ट वाल्व खोलना चालू कर देगा, क्योंकि हम बोल रहे थे दोनों ही वाल्व कुछ देर पहले खोलेगा कुछ देर बाद बंद होगा, तो एग्जॉस्ट वाल्व अगर थ्योरेटिकली इस पॉइंट पे खोलना चाहिए तो इससे थोड़ा पहले खोलना चालू कर देगा। तो मैंने मान लिया कि यहीं पे कहीं पे पॉइंट है जहां से एग्जॉस्ट वाल्व खोलना चालू करेगा, तो मैंने यहाँ पे वो पॉइंट दिखाया, जो पॉइंट मैंने दिखाया एग्जॉस्ट वाल्व स्टार्ट्स ओपनिंग,
ईवीएस मान लो कोई ये एंगल दिखाएगा, यहाँ पे ज्यादा लिखेंगे तो ये क्लामजी हो जाएगा, तो मान लो 20 डिग्री बिफोर बीडीसी ये एग्जॉस्ट वाल्व स्टार्ट इट्स ओपनिंग, फिर ये फिर एग्जॉस्ट स्ट्रोक हो रहा है, एग्जॉस्ट वाल्व पूरा ओपन, सपोज ले लो यहाँ पे कहीं पे जाके एग्जॉस्ट वाल्व फुल्ली ओपन मिलेगा, एग्जॉस्ट वाल्व फुल्ली ओपन ईवीएफओ। और ये भी एग्जॉस्ट बीडीसी के रेस्पेक्ट में कुछ एंगल्स में होगा, फिर ये यहाँ पे जाए पे कहीं पे जाके ये मान लो एग्जॉस्ट वाल्व स्टार्ट्स क्लोजिंग हो रहा है, ये मिला तुम्हारा एग्जॉस्ट वाल्व स्टार्ट्स क्लोजिंग। और मजे की बात ये है एग्जॉस्ट वाल्व बंद होगा थियोरेटिकली टीडीसी पे, लेकिन कुछ ही देर बाद जाके ये बंद होगा कि मान लो मैंने यहाँ पे जाके इस पॉइंट पे जाके एग्जॉस्ट वाल्व फुल्ली क्लोज ईवीएफ से मिला। तो देखो यहाँ पे भी इनलेट वाल्व भी जो जैसा था यहाँ पे भी एग्जॉस्ट वाल्व के लिए वैसे ही हो रहा है, कुछ ही देर पहले खुल रहा था और कुछ देर बाद जाके बंद हो रहा है। तो यहाँ पे देखो एक जोन मिला, ये वाला जोन जो मिला तुम्हें, ये वाला जोन में दोनों ही वाल्व मतलब इनलेट और एग्जॉस्ट, अपने किताब कॉपी में ये बना के देखना तब समझ में आएगा ईवीएफओ। यहाँ पे कॉमन जोन मिलेगा जहां पे इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व दोनों ही वाल्व पार्शियली ओपन मिलेगा, रिपीटिंग माई वर्ड, यहाँ पे एक जोन मिलेगा जहाँ पे इनलेट और एग्जॉस्ट दोनों ही वाल्व पार्शियली ओपन मिलेगा, दोनों ही वाल्व कुछ कुछ खुला हुआ है, तो इस जो जोन है उसको हम लोग बोलते हैं वाल्व ओवरलैपिंग जोन, जहाँ पे दोनों ही वाल्व पार्शियली ओपन है। और ये इसलिए इम्पोर्टेंट है यहाँ पे एक प्रोसेस एग्जीक्यूट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं स्कैवेंजिंग, स्कैवेंजिंग मतलब झाड़ू देना है। किस लिए झाड़ू देना जरूरी है, क्योंकि ये जो वाल्व ओवरलैप जोन है यहाँ पे दोनों ही वाल्व पार्शियली अगर ओपन रहेगा तो फायदा ये है इनलेट वाल्व पार्शियली ओपन है मतलब इनलेट से फ्रेश चार्ज फ्रेश एयर फ्यूल मिक्सचर अंदर आ रहा है विद सम इनर्शिया, एक गति से आ रहा है, और अगर एग्जॉस्ट वाल्व भी पार्शियली ओपन है तो वहां से एग्जॉस्ट मटेरियल भी बाहर जा रहा है, तो जो इनर्शिया से वो फ्रेश चार्ज अंदर आ रहा है वही इनर्शिया को इस्तेमाल करके फ्रेश चार्ज हेल्प करेगा, अगर थोड़ा सा भी रेसिड्यूअल कुछ गैसेस अंदर ट्रैप होकर बड़ा हुआ है उसको झाड़ू मार के बाहर निकालने को, क्योंकि अगर कुछ भी एग्जॉस्ट मटेरियल सिलेंडर के अंदर रह जाएगा रेसिड्यूअल गैसेस सो इट विल अफेक्ट द कॉम्बशन प्रोसीड्योर, सो दैट्स वाई वी हैव टू स्कैवेंज ऑल ऑफ द आफ्टर कॉम्बशन गैसेज आउट ऑफ द सिलेंडर बाई यूजिंग द इनर्शिया फोर्स फ्रॉम द इनलेट एयर फ्यूल मिक्सचर और इनलेट एयर, इफ इट इज अ पेट्रोल इंजन देन इनलेट एयर फ्यूल मिक्सचर एंड इफ इट इज अ डीजल इंजन देन इनलेट एयर, उसका इनर्शिया को इस्तेमाल करके जो भी रेसिड्यूअल गैस क्लियरेंस वॉल्यूम के अंदर अटका मतलब फंसा हुआ है उसको बाहर फेंकना है, तो दैट प्रोसेस इज नोन एज स्कैवेंजिंग। मेरा वीडियोज अगर समझने में दिक्कत हो रहा है पॉज करके कुछ कुछ नोट बनाना, क्योंकि स्कैवेंजिंग क्या है कहाँ पे होता है वो इम्पोर्टेंट शॉर्ट नोट हो सकता है। तो स्कैवेंजिंग इज अ स्वीपिंग प्रोसेस और इट इज द क्लीनिंग प्रोसेस इनसाइड द सिलेंडर बाय विच ऑल द रेसिड्यूअल गैसेज एंट्रैप्ड इन द क्लियरेंस वॉल्यूम दे विल बी थ्रोइंग आउटसाइड ऑफ द सिलेंडर विद द हेल्प ऑफ फ्रेश एयर फ्यूल मिक्सचर और फ्रेश एयर, सो दैट इनर्शिया फोर्स कमिंग इन टू द सिलेंडर इट विल हेल्प अस टू थ्रो आउट द आफ्टर कंबशन रेसिड्यूअल गैसेज फ्रॉम द सिलेंडर टू द एटमोस्फियर, सो दैट इज द वाल ओवरलैपिंग जोन। And valve overlapping zone, it basically, it vary from 10 to 12 degree from a low speed engine and it also can go up to 30 to 35 degree for high speed engine. Okay, so these are not so important, but what is valve overlap zone and what we actually create that valve overlap zone, that is the reason of it. So, that way you can plot the valve overlapping, valve timing diagram using some arbitrary data from any textbook, you see that diagram, that valve timing diagram also can be plotted by using a spiral like this way, that means four different processes has been shown by each of the half circle, yahan se ye suction hai, phir yahan se ye compression hai, phir yahan se ye expansion hai, phir yahan se ye exhaust hai, same thing is being plotted with the help of a spiral, but you can use the spiral one or the circle one, anything you can choose, but the procedure will be remain same. So go through a textbook or any kind of web source and get some short note regarding this valve timing diagram based on petrol engine and diesel engine. If you have understood the thing, it's good. If you haven't understood, then
comment on it, I will clarify it again. Okay. So bye from now. Proceed to the next one.